Yeah, so the time has come. So we have someone very special. The last time that a special person came was almost a year back, I think, exactly almost a year back. And now the time has again come. So it's none other than Vijay. So I think that most of you are aware of who Vijay is, but people who don't know, Vijay is founder of Peak Impact Mentorship. And he is my personal coach and mentor, and definitely coaches to a lot of many people here as well, directly and indirectly. And Vijay has so many things running. He works with Paul Martinelli, John C. Maxwell, Tony Robbins. You name all the coaches in the world right now, Vijay is there with them. So the time what he has given to us is very, very precious, guys. So a couple of requests. So if you're here, do switch on your video because that way the interaction will be very, really good. If you have any questions already written down, maybe you can also ask the question. But yeah, I would not take much time. Vijay, all yours. I'm spotlighting you. All right. Thank you so much. So I'm not here to teach anything. Just here to meet you all. So if you're thinking I'll teach something, no, I'm not going to teach. I hope my voice is coming clear, right? Yes. Coming clear, na? Okay. So I've not here come with any intent of teaching. That is taken care already. I'm here to meet all of you because in my group sessions I do not get to meet you at a smaller level. I mean, I'm not able to talk to you personally. At 25 people I can talk, or else people are meeting me in my workshop. There also I interact closely with them. Like Uma is part of my workshop, so the we know each other now very strongly. I know her very well. But other than this, I don't know anybody else is in the workshop. I mean, how is Kiran and Karthik and all, they are all with me for a longer time. Bharat Supra, they are all with me long time. But all other, I think I see a lot of new faces. How many of you have never met you personally? Srikanth, I have never met you personally till now. Srikanth, is it true? Okay, why don't you introduce yourself? Yeah, sure. So I'm from Hyderabad, and I'm a software engineer. All right. And I have like various passions. Like I'm a YouTuber, and then I work with a couple of folks. We started a group called Phoenix Team, where we find solutions for education system problems and implement to our own college. At Hello? least Okay. all the colleges will not take our ideas just like that. So we are starting with our own college. Okay. And I have a couple of podcasts where I kind of talk about different books I've been reading and all. So that's what I'm a man of who likes share things and all to talk with people. Nice, very nice, very nice. Good, keep it up. Total कितने साल का एक्सपीरियंस हो गया? 3 years, Vijay. 3 years. So you have done your studies and all from Hyderabad only, is it? I finished my studies in Tadepalligudem. It's near to Eluru. Okay, that's nice. That's nice. Santosh, I've met you before. Santosh Kannur. I met you before. Yes, Vijay. You met? Okay, nice. So, how long are you with PIM? Last 1 month. Okay, very nice. Good. Mamta, I have seen you for some time in PIM also. How long you are with PIM? What do you do? It's been 1 month, Vijay. Oh, nice. So, what do you do? Yeah. I mean, basically, what do you do? Basically, I'm a front-end developer. I work at IBM. I have the total work experience of 3.5 years. Oh, nice. Very nice. Good. Santosh, आप कहाँ काम करते हो? Where do you work? In startups as an Oracle designer. Okay. So, total, how many years experience you have? Around 7 years. 7 years. Very nice. Very nice. Mithis, what about you? Sir, I am a student, and as well as I'm waiting for the call letter of Air Force Airman. Okay. All right. Very nice. Good. Where are you from, basically? Sir, I am from NCR region, Hapur district. Okay. Nice. That's nice. Very good. Very good. Ars, what about you? Hello, sir. So currently I'm in first year and I'm pursuing BTech in computer science. And as of now, I just have 1 year of college experience. Achha. Okay, so you are a student right now. Good, very nice, absolutely good. Shraddha, what about you? Hello, sir. Yeah, sir. I'm a housewife, a YouTuber recently. Means it's like 1 year I've started my YouTube channel, and I also take meditative sessions in my society for women's. Okay, so how long you are associated with PIM? It's almost 1 year now. 1 year now. Very nice, good, excellent. So what do you like the most in PIM? I like my book club. Nice. So you like the Yeah, association. and some of your learning, sir, even without asking your permission, I have made some of my videos from your learnings only. Very nice. You are most welcome. That's what is the purpose. You should do it. I would love to do it. Please, please.
please pass on the learning to as many as you can. That's the best thing you can do. Very nice. I love your thoughts, sir. Means each time I see whatever you, I rarely join PIM sessions, but on the Saturdays because I have my two kids. But lately, I see your videos and I just love the way you think. Means everything is like so good. Nice. So many learnings. I'm basically from Rajasthan, is it? No, I'm from Chhattisgarh, sir, Raipur. Chhattisgarh. Okay, very nice. Very good. But I stay in Pune. Okay, nice. Nikita, we have met before, is it? You have been part of PIM for some time, no? Yeah, I've been a part of PIM. Hi again. I've been with PIM, what, six, seven months probably now? Okay, yeah. Okay. Nice. Your face looks familiar to me, so I think you are part of it for a long time now. Good. I've seen you almost all the session. You come to PIM session quite regularly, right? I am very regular, but I hardly ever turn on my camera simply because... I don't know. Somehow your face looks familiar to me. That's nice. So where are you staying? In Bangalore or where are you from? I'm originally from Mumbai, but I'm married to a French man, so I'm based in Switzerland. So you stay where? Presently, where do you stay? At the moment, I'm temporarily stuck in London. Okay, you're in London right now. Okay. So what's the time now in London? I think 5 PM or something. Maybe. 5 PM. Okay. Norway, I think Norway and London are 1 hour gap. Okay. Yeah. Nice. Right. That's nice. Good. Mohini, you are there quite long time, right? Yeah, for almost a year. Yeah, I have met you before also, it seems. I recall some faces are looking similar to me. Nice. Very good. Very good. Who else is there? Prachi, you are. I never met you. The whole idea is to meet you up. So I have not come with any teaching agenda. The more I connect with you, the more we can learn. I mean, the whole idea is what happens. Many times you see somebody at the bigger forum. So you just see me as some external person. I don't want to be part of external person in your life. I want to be part of your family right now. That's the whole idea. The only purpose of coming is to connect with all of you, to know you at a closer level. If there is something which I can help you in your growth journey, I would like to have some question answer session with you. Other than this, I have no agenda. So if you have no question for me, my task is done. So if you have some question, let me know. Otherwise, I have not come with any agenda right now. I've just come with the agenda of meeting all of you. So who would like to ask me any question? Anybody else? It seems Srikanth has a question. Okay, go ahead. I have a lot of questions. Okay, I'll ask you one question that happens. I mean, something that bothers me a lot. Mm-hmm. So I do a lot of things, Vijay, that this is XYZ. I told you when I was introducing myself. Mm-hmm. So when we are doing those things, most of the days things go well. Like we structure things, organize them, like maybe time boxing that this, and it goes pretty good, right? And we have a clear agenda. And at times what happens is one thing get messed up. Maybe at workplace, we are not able to do some things, or maybe I wasn't able to post some videos on YouTube and consistently. And what happens is suddenly the things we've been able to do very flawlessly becomes overwhelming. Mm-hmm. Like what the hell is happening? This videos, this work, podcasts, groups, calls, I want to quit everything. So that's a state that comes in, and it takes almost a week for me to get back to normal. So for me, the strategy is for a week, don't think too much about the thing. Slowly they'll get back to normal. Focus on one at a time. But I see people flawlessly handle without any problems most of the time, multiple things, right? I mean, not like all things at a time, not multitasking, one at a time, still multiple engagements. So how do we do it without feeling overwhelmed? Yeah, that's a good question. As of now, what do you think they might be doing? If I ask you based on your experience, those who you believe they are able to do it flawlessly, what they might be doing, what do you think? In my experience, like I schedule time properly, I focus one at a time and I'll do it. Okay. So that's how they're able. What do you think the people who are able to do what they might be doing? Not really sure. Not sure? Okay. Mostly when you're talking about social media posting, they might be using some automation tool. That is what they might be doing. I'm just trying to help you out. Because manually, it is impossible to do it on the same time every day because you're a human being. You're prone to error, right? Most of the people schedule, like say you'll see my LinkedIn post and all the post comes at 9 a.m. every day morning. So I have a scheduler, which I've scheduled. Obviously, I have to record it one day. I have to do it, all these things. Those backend work I have to do sometime. But it is humanly impossible that you can do every day at the same time. It is humanly impossible because you're a human being, right?
So what you can do, you can use technology for that. Technology should be used for it. You can, there are a lot of technical tools which is available to schedule things in advance, because the way you can do, like my LinkedIn post, I do for 15 days in advance. I get it done, so that many times I may not be available at morning 9 o'clock. How it is possible? So I get it done. Same thing I do with my YouTube videos. My YouTube videos also, you'll see almost every day one small video comes of 2 to 3 minutes. I always every day post somebody. So I think those who are doing it, they might be doing it through some technology. That is what they might be doing. And yes, having said that, human mind is meant to be, it's a monkey mind, which will jump everywhere. It's a human mind. So you are not the culprit of it. It's the way God has created it. And overwhelm is a quite a natural problem for most of us, because we all want to do so many things and we are not able to do much things. And that is where things comes, which is urgent, get it done, which is most important thing, get it done. Important things should not be at the mercy of the less priority thing. And always urgent things takes our priority and important things becomes a low priority task. And that becomes a problem for all of us. So okay. Two things you can help you out. First, don't get overwhelmed. Keep your calendar little free also. There's a typical tendency of us that we overbook our calendar for everything every time. Once in a while, understandable. If you don't, it's like, if you don't keep that breathing space, you will burn out yourself. And that is a typical syndrome most of the YouTubers face. They get into burnout mode and they burn out so much, and after that they don't know. And secondly, you should have a clear purpose. Why are you running a YouTube channel? A lot of people just do it for the glamour purpose. If that is the case, at least you are clear. The goal is glamour. If you want to do something in the life, you should be very clear. Why are you doing? Like when I'm doing my YouTube channel, I'm very clear what I want to do. I want to increase awareness in people, because I know PIM can offer a lot of things to them. So how will their awareness come? So if they, somebody reach out to, you talk to somebody about PIM, so what they will do? They'll search in YouTube. So they should find something about PIM so that they can get trust that, okay, PIM is not something which is nothing to do. These guys are a well-established organization where there's a guy, Vijay, he takes care of teaching, mentoring. So if they go through my 15-20 video, if they like my thought pattern, probably they can take a decision to be part of this community. So I'm very clear why I'm doing it. A lot of people do not have a clear agenda. Why are they doing it? So it is very important to first get a clear picture. Why are you doing it? Because that will give you much more clarity about your work and all. That's very, very important. Because a lot of people just do it for the sake of doing it. They also do not know what they are doing it. Because that way your content will also get systematic. Otherwise, what is the purpose? Right now, I am running every day evening. I'm going 9 o'clock. I go live for 15, 20 minutes or 30 minutes. The goal is very clear. I'm cutting out a new course. So I know otherwise it will be very difficult. It will be procrastinated. So I said, man, let me cut it out live. And after that, I'll cut out in the systematic modules and I'll publish it as a course. Get your point? So yes. Purpose is defined. I am not just doing anything for the sake of doing it. Purpose is well defined. What is the outcome? The outcome is, from this, by October, I am cutting out a course of around 15-20 hours. It will be a very powerful course on how to create a life which is meaningful. And that course will be a very powerful course. I am actually cutting out that course. So my purpose of going live is that only, to give discipline to myself. Otherwise, alone, it was very difficult to procrastinate. I'll do it later. All of us struggling for the same problem. So that is the whole idea. Good. Very nice. Good question, by the way. Thank you, Vijay. Anybody else? Who is having? I see a lot of hand raised. Shraddha is having. She has raised hand. You have any questions, Shraddha? Sir, actually, I wanted to know some good tips about time management. It's not like I have read some books, means some 3-4 books about time management. Also, I have seen many videos and I know many ideas about time management, but I really feel that all this time management thing lack when it comes to women's, like, we have to take care of our house, our kids. We have to take care of small things, like from their breakfast to dinner and everything. Apart from that, I am a preschool teacher also, and I have my YouTube channel also. And other than that, I take some sessions in my society also. So there are so many things to do. And I make all these things, like time boxing thing. I have tried many things. But I don't know, somewhere I think I'm lacking and I'm not getting the correct way to do. And I feel like because of this, I'm lacking in time management. I'm not able to do what all I can do. So okay. If you can just share something. Let me help you out the demo itself. Abhi ke paper pen lo, paper pen hai? Yeah. That's your demo. All of you can do it. It's not only for her. It'll help all of you. Write down 4 or 5 things which you want to accomplish in this week. First week is
it's very easy to first go into weekly basis. Never do it in a daily basis. Always in firefighting mode, it will burn you out. I don't want it to burn out. Okay. First, write down ek week mein aap kya kya hasil karna cha rahe ho. What do you want to accomplish? Likho pehle paper pe. Whatever you want to accomplish, write it down. Okay, what all I want to accomplish in a week. Let's say this week you want target. Aaj agar aapka Thursday hai, so next Wednesday tak aapka jo bhi week ka time, Monday to Sunday kar lo, whichever day you want. Ideally, Monday to Sunday kar lo. Wo zyada acha rahega because that's the easiest way to track your day because you're also working as a preschool teacher. So Monday, Sunday will be holiday. So Monday is a good day to start with. Okay. तो पहले लिखो क्या क्या accomplish करना चाहते हो लिख लो पेपर पे फटाफट लिख लो all of you write down कि what you want to accomplish in this week and that will keep changing every week also possibly और उसके साथ साथ एक महीने का और छह महीने का भी गोल बनाओ कि छह महीने में क्या करना चाहते हो फिर वहां से रेगुलर आइटम आएगा अदरवाइज कुछ नहीं होने वाला समझ पा रहे हो तो पहले एक ब्रॉडर पिक्चर लूंगा कि नेक्स्ट सिक्स मंथ में व्हाट इज माय प्रायोरिटी व्हाट इज देयर समथिंग व्हिच आई वांट टू रियली अकम्प्लिश इन नेक्स्ट सिक्स मंथ If yes, then find out what is the priority. लिखूंगा पेपर पे मैं पहले. From that, I will come around. अब इसके लिए मुझे उस चीजों को हासिल करने के लिए what are the three or most important things I need to do? Let's say आपको लगता है छह महीने मुझे एक सर्टिफिकेशन खत्म करना है. Example देता हूँ मैं आपको. या छह महीने में आपको लगता है मुझे कुछ इंपॉर्टेंट कोई प्रोजेक्ट खत्म करना है. हो गया छह महीने का काम मिल गया. अब उसके लिए मैं लिखूंगा तो एक हो गया फैमिली फ्रंट पे. फैमिली फ्रंट पे क्या इंपॉर्टेंट है. ओके रिलेशनशिप विद किड्स इज इंपॉर्टेंट. रिलेशनशिप विद हस्बैंड इज इंपॉर्टेंट. बिकॉज क्यों लिखने बोल रहा हूँ अगर उसको नहीं लिखोगे एंड आई डोंट नो व्हाट इज द परसेंटेज इफ यू हैव नॉट डन द सीआईआर यू शुड डू सीआईआर फॉर श्योर एनीबॉडी हु हैज नॉट डन करियर इंपैक्ट असेसमेंट टिल नाउ दैट्स अ वेरी पावरफुल टूल यू आर मिसिंग आउट ऑन योर ट्रिमेंडस पोटेंशियल विच यू आर नॉट इवन अवेयर वॉट यू कैन डू बिकॉज वंस यू हैव अ क्लियर पिक्चर अबाउट योर पर्सनैलिटी यू कैन डू लॉट ऑफ ग्रेट थिंग्स सो दैट्स अ वेरी पावरफुल टूल इफ एनीबॉडी हैज नॉट डन यू शुड डू इट उसके क्या करोगे अब मुझे पता चल गया रिलेशनशिप भी क्यों लिखने बोल रहा हूँ कई बार हम उस पर फोकस नहीं करते तो हस्बैंड नाराज जिसको तुम नेग्लेक्ट करोगे वही तुम पे नाराज हो जाएगा तुम अपने प्रोजेक्ट को नेग्लेक्ट करोगे प्रोजेक्ट नहीं जाएगा करेक्ट और नॉट एनीथिंग यू नेग्लेक्ट विल स्टार्ट अटैकिंग ऑन यू ह्यूमन बींग्स अटैक आर विजिबल प्रोजेक्ट अटैक क्या होता है वो अभी दिखता नहीं है तो आपको जो भी चीज हासिल करने लिखो रिलेशनशिप फ्रंट पे क्या है फैमिली इज इंपॉर्टेंट तो हस्बैंड की रिक्वायरमेंट समझूंगा कि हस्बैंड की रिक्वायरमेंट क्या है आई एम एबल टू डेडिकेट सम टाइम टू देम तो ये तीन चार चीज लिख ली मैंने अच्छा अब उसमें से निकालूंगा कौन सी चीजें हैं जो मेरे कंधे पे कंपलसरी है जिसको मैं हटा नहीं सकती लिखो फिर लिख लो What all are such an important thing which I cannot delegate to anybody? ये काम delegate नहीं हो सकता जैसे curriculum cut out करना delegate हो सकता है क्या मैं मेरे को ही करना पड़ेगा ना मेरा काम है कौन delegate कर सकता है that is I have to do. But उस video को cut करना edit करना delegate हो सकता है absolutely हो सकता है I can delegate that work because somebody can do because that जो काम delegatable है वो मैं delegate कर दूंगा right बंदे को correct ना तो I have to find out which work is not delegatable जो कोई delegate नहीं कर सकता वो काम मुझे करना ही होगा अब husband की relationship delegate कर सकते हो क्या वो तुम्हें ही करना पड़ेगा ना भाई तुम्हारा काम है वो तो इसका मतलब वो काम डेलीगेट नहीं हो सकता उस पर टाइम डालना ही पड़ेगा अगर उसको नेग्लेक्ट करेंगे तो पता चला तीन महीने बाद घर में लड़ाई हो रही छोटी छोटी बात पर अब बच्चों को डेलीगेट कर सकते हैं क्या कुछ कुछ काम डेलीगेट कर सकते हैं उसको नहलाने का काम डेलीगेट किया सकता है उसको खाना खिलाने का काम डेलीगेट किया सकता है जो जो काम डेलीगेटेबल है वो डेलीगेट कर दो तो वॉट एवर इज डेलीगेटेबल प्लीज डेलीगेट हम एरर क्या करते हैं हम इंपॉर्टेंट काम को डेलीगेट करना चाहते हैं और नॉन इंपॉर्टेंट काम को खुद करना चाहते हैं अब खाना बनाना डेलीगेट हो सकता है कि नहीं हो सकता दैट इज डेलीगेटेबल भाई कौन सी बड़ी चीज है थोड़ा उसको ट्रेन कर देंगे ना तो जो चीजें डेलीगेटेबल है उसको लिखो कि दिस ऑल थिंग्स आर डेलीगेटेबल एनी थिंग्स विच आर डेलीगेटेबल है प्लीज डू नॉट डू इट नो मैटर व्हाट हैपेंस डोंट डू इट बिकॉज यू नॉट बी एबल टू फाइंड आउट टाइम फॉर इंपॉर्टेंट थिंग हम गलतियां वही तो कर रहे हैं हमारे पूरे दिन के अंदर आप चेक कर लो अगर आज ही का कैलेंडर मैं आपसे पूछूंगा तो आप देख लोगे कि आपने बहुत सारे ऐसे काम किए हैं जो आपको जरूरत ही नहीं था कोई और कर सकता था उस काम को उसको एम्पावर करना पड़ेगा राइट बंदा ढूंढना पड़ेगा मुझे एक मेड खोजनी पड़ेगी मुझे कुक खोजना पड़ेगा कुछ करना पड़ेगा ना मुझे समथिंग आई हैव टू डू अदरवाइज हाउ विल आई डेलीगेट और जब तक डेलीगेटेबल मिलेगा नहीं तब तक तो मैं खुद ही करूंगा बट इवेंचुअली आई विल फाइंड आउट समबडी हु कैन टेक दिस लोड सो दैट आई कैन डू माई वर्क विच इज मोस्ट इंपॉर्टेंट दैट इज द ओनली वे यू कैन सक्सीड इन लाइफ वॉट इज द मोस्ट जैसे पीआईएम की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें क्या है ट्रेनिंग डेवलपिंग मेंटरिंग पीपल दिस हु विल डू आई हैव टू डू कुछ हद तक मैं नेक्स्ट लेवल पे मेरे कोचेस को डेवलप कर रहा हूँ जो नेक्स्ट लेवल पे टीम को लेके आगे बढ़ पाएंगे ओके आई हैव डेवलप भरत सुप्रा आई हैव डेवलप किरण आई हैव डेवलप कार्तिक सान आई एम डेवलपिंग देम सो वंस दे आर डेवलप्ड सो दे कैन हैंडल अ टीम ऑफ 20-30 पीपल सो आई कैन ट्रेन पीपल थिंग्स आई हैव टू ट्रेन देम तो इसका मतलब देखो तुम्हारी जो टाइम जा रही होगी वो वहां जा रही होगी जो काम डेलीगेटेबल है अब अगर डेलीगेटेबल नहीं कर पा रहे हो तो माइंडसेट का प्रॉब्लम हो जाए कई लोग मेड रखने के लिए माइंडसेट नहीं उनका मेड रखेंगे तो हमारे हिसाब से खाना नहीं बनेगा अरे भाई तो चेंज करो ना उसको ठीक से समझाओ उसको सिखाओ कोई तो बनाएगा तुम्हारे जैसा खाना कुछ तो जुगाड़ बनाओ उसका तो जहां जहां जो जो डेलीगेट कर सकते हो उसको डेलीगेट करते जाओ
अब जो नहीं समझ पाए चिड़चिड़ापन करने से फायदा तो है नहीं, होता क्या इवेंचुअली ऑल लेडीज व्हाट हैपन टू देम इज दे स्टार्ट गेटिंग इरिटेटेड बिकॉज दे ऑल्सो एस्पिरेशन. अब बच्चों की कुछ जिम्मेदारी आपको उठानी पड़ेगी, फिर वो चिड़चिड़ापन से होता क्या है तुम्हारी मैरिज खराब होना शुरू होती है बिकॉज यू स्टार्ट टेकिंग आउट फ्रस्ट्रेशन ऑन हस्बैंड एंड हस्बैंड स्टार्ट अवॉइडिंग यू लेटर ऑन. या जब देखो कटर कटर करता है भाई घर आना बंद करो कहीं और जाओ, पता चला वो बोला घर आना बंद कर दो, जब देखो ये कुछ ना कुछ रोना धोना लेके बैठी रहती है घर आके कोई फायदा नहीं है बिकॉज ही फाइंड्स नॉट हैप्पीनेस एट होम एनी मोर, ही फाइंड्स ओनली फ्रस्ट्रेशन एट होम. तो वो घर आना बंद कर देता है, वो जॉब पे फोकस कर लेगा. और साउथ का होगा तो यूएस चला जाएगा, साउथ में यूएस जाने कॉमन कल्चर है तो यूएस चला जाएगा, चलो यूएस चले जाओ भाई टेंशन खत्म मैं इंडिया में रहूंगा ही नहीं. दैट्स अ प्रॉब्लम एंड इज नॉट अ सॉल्यूशन राइट, दैट इज वेयर पीपल आर स्टक इन लाइफ. तो जो जो इंपॉर्टेंट चीजें करते जाओ डेलीगेट करते जाओ, सॉफ्टली डेलीगेट करो. अब कोई समझ नहीं है तो उसको प्यार से समझाओ. सपोज अब आपको लेट्स अज्यूम करते हैं हस्बैंड बोले मेड नहीं रखना है, अज्यूम तो उनसे एक दिन बैठ के बात करूंगा कि देखो समझो भैया ये काम डेलीगेट होता है इसमें मेरे को भी तो कुछ इंटरेस्ट है लाइफ में, ऐसे थोड़ी मेरे को इंटरेस्ट नहीं है, मेरे भी लाइफ में कुछ इंटरेस्ट है, मैं भी कुछ करना चाहता हूँ. क्या गलत सोच रही हूँ क्या? बात करना सीखना पड़ेगा. अगर नहीं बात कर पा रहे तो कोई दिक्कत नहीं, मेरी कम्युनिकेशन के लिए वर्कशॉप है उसके लिए अगस्त में आ जाओ, दैट्स द बेस्ट वन यू कैन डू. तो इवेंचुअली ये काम करना पड़ेगा. तो आई रिपीट अगेन, फर्स्ट फाइंड आउट इन नेक्स्ट सिक्स मंथ व्हाट यू वांट टू अकम्प्लिश, फिर उसके बाद देखो कौन सी चीजें उनमें से इंपॉर्टेंट है जो मुझे ही करना पड़ेगा. जो इंपॉर्टेंट है उसको तो डेलीगेट हम कर नहीं सकते, वो तो हमें ही करना है. अच्छा जो जो डेलीगेट हो सकता है देखो, जिस भी एक्टिविटी को तुम देखोगे क्या ये मेरे को ही करना जरूरी है, क्या ये और कोई नहीं कर पाएगा? अगर और कोई नहीं कर पाएगा तब तो मैं करूंगा मजबूरी में, लगता है हाँ ऐसे कोई और कर सकता है लेकिन अभी कोई बंदा रेडी नहीं है तो उसको एम्पावर करेंगे, आपको एम्प्लॉय ढूंढेंगे या कुछ तो करेंगे ना. फाइनली दैट वर्क हैज टू बी आउटसोर्स, देन एंड ओनली देन तुम लोग टाइम निकाल पाओगे. अदरवाइज तुम टाइम मैनेजमेंट के कितने भी कोर्स कर लो टाइम मैनेज नहीं कर पाओगे, प्रायोरिटीज भी मैनेज करना पड़ेगा क्योंकि टाइम तो 24 आवर फिक्स है ना, टाइम थोड़ी बदलने वाली है, टाइम तो फिक्स है ऑलरेडी, उसमें क्या मैनेज करोगे? तो प्रायोरिटीज को ही मैनेज किया जा सकता है, दैट इज द ओनली वे यू कैन एक्चुअली हैंडल. ट्राई करके देखो, यू विल गेट सम गुड आंसर्स, लेट मी नो, आई वुड लाइक टू नो. इट्स वेरी हेल्पफुल सर, थैंक यू. Very nice. Mamta, कुछ पूछ रहे थे आप? Yeah, which I, my doubt is like in my project, I work in a very competitive environment. Like everyone, every project member is fighting to get the visibility from the higher management. Even for a single doubt, they are chasing the higher management, going to the product owner calls for getting the visibility. But I don't feel like doing the same way. I don't get all those feelings from inside. Like even I get the call from my project manager on my mobile and he used to tell me, why you are so silent in the call? Why you are not speaking like earlier? But all those feelings have completely gone. I don't want to participate in the call. I don't want to get the visibility. I feel like even if I participate, I'll be the part of the same race, rat race. And at the same time, I also feel like these are all important, like getting the visibility, getting to the higher management, getting into the product owner calls. Those things are very important to climb the career ladder. At the same time, I feel, but that doesn't come from inside. Okay. Deep within what you're saying to me is a symptom of confusion. Kuch karna kuch aur chah rahe ho, kar kuch aur rahe ho, majboori kahin aur hai. Matlab, literally, what you're saying to me is very simple. You have lost the interest to update के वो rat race, तुम्हें घुसने की इच्छा नहीं हो रही है, सबके साथ वही करो, मैनेजर को इम्प्रेस करो, इसको वो करो, तुमको उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है. पर तुमको पता अगर ऐसा नहीं करोगे तो करियर में ग्रोथ नहीं मिलेगी, ग्रोथ भी चाहिए सैलरी भी चाहिए लेकिन इंटरेस्ट भी नहीं है. ये टिपिकल सिम्टम होते हैं जब इंसान को जो काम वो कर रहा है उसका मिशन नहीं मिला. दैट्स अ करियर इंपैक्ट रिपोर्ट कम्स इन टू पिक्चर. उसमें क्या होता है, तुम अपने पर्सनैलिटी बारे में पता लगता है तुमको, अच्छा तुम्हारा ड्राइविंग फैक्टर क्या है, तुमको कौन सी चीज मोटिवेट कर रही है, तुम्हारा एक्सटर्नल बिहेवियर क्या है. एक्चुअली वो क्लैरिटी नहीं होने की वजह से मैं तुम्हारी ऑलमोस्ट सेवन आई वाज 2-3 इयर्स एक्सपीरियंस, दैट्स व्हाई आई डिड माय करियर इंपैक्ट असेसमेंट. तो मुझे पता चला मैं गलत जॉब में फंसा हुआ हूँ एंड दैट इज वेर आई स्टार्टेड चेंजिंग माय करियर. तो अगर वो क्लैरिटी मेरे को नहीं होती तो शायद मैं उसी करियर में फंसा रहता अभी और मैं भी वही फालतू ट्रैप में होता जहाँ पर तुम वही टेंशन में हो कि मैनेजर से अपडेट करना नहीं है लेकिन जबरदस्ती करो, फिर उनके मजा नहीं आता. इवेंचुअली व्हाट हैपन आई विल टेल यू, सोचो तो अभी तुम काफी यंग हो, अभी से अगर तुम अपने करियर को ड्रैग करोगे तो सोचो 15 साल के इसमें तुम पागल हो जाओगे. तुम तो You'll be like an irritated manager. You don't want to be in that situation. So I think the first thing you should do is reflect yourself. कि तुम्हारा deep within driving factor क्या है? That's a career impact assessment can definitely help you out. उसमें बहुत clarity मिलेगी. अगर किसी को idea नहीं तो किरण तुम इन दोनों सब वो report का एक sample जरूर दिखाओ. So people can get an idea what all they can get out of it. That will be really powerful tool. So that is the first thing. So clarity की problem है. अगर clarity आ जाएगा ना, फिर काम करने मजा आएगा. तो हो सकता है job का satisfaction भी तुम्हें खोजना पड़ेगा. तो ये बहुत सारा इसका कोई मतलब straight forward answer नहीं है. But first thing, you need a clarity about your personal goals in life. Personal dream क्या है तुम्हारा? Personal aspiration क्या है? तुम outcome चाहते क्या हो? फिर उनके around लिखूंगा. तो मैं क्या करता हूँ basically? Outcome लिखता हूँ. अच्छा मैं क्या चाहता हूँ?
मैं चाहता हूँ कि यार मैं अमीर रहूँ, मेरे पास टाइम हो, मैं घूम फिर सकूँ, आई हैव शुड हैव इनफ नेम एंड फेम, जो भी आउटकम लिख लूंगा, फिर मैं देखूँ अच्छा इसको पाने के लिए मुझे अभी करना क्या पड़ेगा, उसके लिए क्या मेरे पास कोई स्किल सेट है क्या, डू आई हैव दैट स्किल सेट्स इन प्लेस, अगर नहीं है तो क्या मैं स्किल सेट को एक्वायर कर सकता हूँ, क्या कोई मेंटर मुझे मिल सकता है क्या जो उस रास्ते में ऑलरेडी चल चुका हो, तब देखना तुम्हारी लाइफ में वो जो डॉट्स है ना वो सारे डॉट कनेक्ट होकर इमेज बनना शुरू हो जाएगी उसका। लेकिन पहला डॉट वहीं से स्टार्ट होगा, नो योर सेल्फ बिफोर यू ग्रो योर सेल्फ, बहुत जरूरी है, नोइंग योर सेल्फ इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, तो करके देखो आंसर मिलेगा, ठीक है, परफेक्ट जी, ऑल राइट, हु इज देयर, रोहित तुम्हारा कोई क्वेश्चन है? या हाय विजय सर, हाँ एक क्वेश्चन है एक्चुअली, I have got lots of things, I've been part of PIM since 1 year and same goes for book club, मैंने बहुत कुछ सीखा आपसे, but एक चीज मैं उसमें हमेशा पीछे रहता हूँ वो है how to leverage the technology in your favor without falling for it, let's say for example, yeah just एक example दे रहा हूँ, जैसे कल मैं Instagram पे अपना एक मतलब story पे कुछ अपलोड करने गया एंड आई सी दैट देयर आर सम मैसेज फ्रॉम माय फ्रेंड, मैं देख रहा था, मैं एक्चुअली इंस्टाग्राम बंद कर चुका था बट जस्ट टू लेवरेज इट मैं उसको सोचा कि मैं ट्राई करूं एंड आई स्पेंड सम 20-30 मिनट विदाउट वांटिंग टू स्पेंड, मैं नहीं चाहता था बट वो हुआ। सो आप अभी वैसा कुछ कर रहे होगे राइट, टेक्नोलॉजी को लेवरेज कर रहे होगे, हाउ यू डू इट, हाउ डू यू लेवरेज, हाउ यू मोल्ड इट इन योर ओन बेनिफिट। वेरी वेरी वैलिड क्वेश्चन, बहुत पावरफुल क्वेश्चन है और ये सोशल मीडिया सबका जानी दुश्मन बन रहा था आज के दिन। सबसे पहला काम है जब मैं कोई इंपॉर्टेंट काम कर रहा हूँ मैं ब्राउजर खोलता ही नहीं हूँ, और ब्राउजर खोलता तो उससे सोशल मीडिया नहीं होगा, मतलब जैसे मैं रिसर्च करने के लिए मुझे कई बार एक टूल चाहिए, तो मैं 2-3 टूल यूज करता हूँ जिसके थ्रू मैं रिसर्च लेके आता हूँ, तो जो सोशल मीडिया का मेरा काम है वो मैं एक पर्टिकुलर टाइम पे ही करता हूँ, उसके बाद मैं सोशल मीडिया खोलता तक नहीं हूँ, तो सोशल मीडिया अगर खोलने गए ना परेशान हो जाओगे, तो टूल इज वेरी इंपॉर्टेंट, खास करके आई यूज माय सोशल मीडिया टूल फॉर बिजनेस, तो आई डोंट ओपन एवरी टाइम, मेरे को कोई मतलब ही नहीं है, मैं इन अ डे आई विल सी 2 or 3 टाइम्स टू ऑब्जर्व व्हाट ऑल इंपॉर्टेंट मैसेजेस आई हैव टू रिप्लाई और समथिंग, अदरवाइज आई डोंट गो एवरी डे। सेकंडली व्हेन आई एम वर्किंग ऑन मतलब मैं मोस्टली मेरा सारा काम मैं लैपटॉप पे करता, आई डो नॉट बिकॉज मैं बुक पढ़ता ही नहीं, मैं किंडल पढ़ता हूँ, आई एम अ किंडल पर्सन, और किंडल लैपटॉप में मेरे, तो इसका मतलब मेरा लैपटॉप पे काम 80% रहता है। अब लैपटॉप ऐसा एक जानलेवा चीज़ है कि लैपटॉप है तो ब्राउजर भी है, ब्राउजर तो सोशल मीडिया तो तुम अकेले नहीं हो, गूगल लिटरली एक क्रिमिनल है, गूगल कैन किल यू विदाउट योर नॉलेज, वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस कंपनी इन द वर्ल्ड इज गूगल, दे कैन किल यू, नोबडी नोज मोर अबाउट यू अदर देन गूगल। गलती से तुम एक सीन देख लेते, तुम्हें अच्छी लगी, तुम उस सीन पर अगर रुक गए उसके बाद वही सारी सीन तुम्हारे पास अलग अलग वेराइटी आ जाएंगे, तुम कैसे कंट्रोल करोगे, इंसान ही तो हो। इसे एग्जाम्पल लो, अब आई लाइक सम रोमांटिक सीन्स, समहाउ आई एम अ पर्सन हु लाइक दोस, अगर पता चला किसी ने इसका वीर जरा कोई सीन आया, छोटा सा 2 मिनट का क्लिप आया, मेरे को अच्छा लगा, देख लिया, देखते नीचे को डिटेल जाए क्या, उसके नीचे इसका आ गया, भाई ये तो खत्म ही नहीं हो रहा है, वो खत्म ही नहीं हो रहा, तो तुम करोगे क्या उसको, फिर मैं बोलता भाई इसको बंद कर दो, ये फेसबुक जानी दुश्मन है, इसको बंद करो, द मोमेंट आई ओपन इट, 1 click यू लाइक, समहाउ मुझे ये कुंफू वाली फाइट बड़ी अच्छी लगती है, वो जो चाइनीज वाली फाइट होती है ना मुझे बड़ी अच्छी लगती है वो फाइट्स, अब कोई गलती से क्लिप आ गई मैंने देख लिया, अब देखते फटाफट फटाफट उसका जैकी चैन क्या आ जाएगा, इसका आ जाएगा, भाई खत्म ही नहीं हो रहा वो, और ऑनेस्टली स्पीकिंग अगर एक मैं देख लूँ 3 मिनट के लिए, वो 3 मिनट के बाद इम्पॉसिबल है कि तुम रुक जाओगे सेकंड क्लिप के बिना। आई डोंट नो हाउ दे सिस्टमेटिकली ब्रिंग इट अप, राइट आफ्टर दिस क्लिप देर बी अनदर क्लिप ऑफ ब्रूसली, बिकॉज तुमको अगर जैकी चैन का पसंद है तो ब्रूसली का पक्का पसंद आएगा, अब ब्रूसली का जैसे तुमने देखा होगा पता नहीं कोई दूसरा को बंदा आएगा खट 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 मार रहा है, अच्छा लग रहा है, और इतना डायनामिक है कि तुम स्क्रीन को रोक नहीं सकते हो, 3 मिनट का वीडियो तुम्हारा 30 मिनट वेस्ट कर दिया, सबके साथ हो रहा है, मैं भी कई बार फंस जाता हूँ उस चक्कर में, तो फिर मैं उसको खोलता ही नहीं हो रहा, बंद करो इसको, इसको साथ ही साथ फेसबुक को बंद कर दो, फेसबुक तुम्हें कत्ल कर देगा। तो 2 टाइम पे फेसबुक को खोलो, एक तो जब तुम खाना खाने जा रहे हो तुम्हें भूख लगी रही है उस टाइम में 15 मिनट पहले खोल लो, तो पता तुम खाना खाने जाओगे तो तुम्हें रोक ही देगा, खत्म हो गया पिक्चर। शाम को रात को तो गलती से मत खोल लेना, पता चला तो सोने का टाइम 1 बजे था, 3 बजे तक तुम बैठ के उसको देख रहे हो, सोना तो भूल ही जाओ, तो गलती से भी रात को मत खोल लेना, रात को तो खोलना फेसबुक मतलब तुम्हें किडनैप कर ले जाएगा, तुमको पता ही नहीं चलेगा तुम किडनैप हो चुके हो, फेसबुक इंस्टाग्राम कैन किडनैप यू इफ यू ओपन इट आफ्टर 10 o'clock, तो गलती से मत खोलना, लंच टाइम पे खोलना, लंच टाइम में तो पता भूख लगी रही है जाना तो है ही, या फिर डिनर के पहले, तो 2 ऐसे टाइम पे खोलो जहां तो पता है तुम्हें जाना ही है, तो उसी टाइम पे खोल के देख लो और बंद करके चले जाओ, फिर दोबारा खोलना मत उसको, तो लंच के पहले डिनर के पहले 2 टाइम पे सोशल मीडिया खोलो, क्योंकि दोनों टाइम पे टाइम फिक्स है कि तुम्हें खाना खाने जाना ही है,
बियॉन्ड दैट डोंट ओपन इट, अदरवाइज यू विल बी इन डीप ट्रैप, डीप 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 ट्रैप. और गलती से और फेसबुक तो ऐसा रहता है, ऐसे फंसा के रखता है वीडियो सेक्शन में, कहाँ कहाँ से वीडियो आते हैं भगवान जाने, कौन उनको पोस्ट करता है वो भी मुझे नहीं पता, आता रहता है लेकिन कोई ना कोई कहीं से आ जाएगा, इतना वीडियो आ जाएगा, हर कोई फंसता है. हाउ मेनी ऑफ यू गेट स्टक लाइक दिस द वे आई सेड यू, यू लाइक अ सीन व्हिच यू लाइक इट. किसी को अब किसी को खाना खाना बनाना पसंद है तो खाना बनाने का एक वीडियो आ जाएगा आपके पास, आपने वो देखा समोसा बनाना सीखा, नीचे पता चला दही बड़ा बनाना सिखा रहा है, फिर पता चला कोई और गुजिया बनाना सिखा रहा है, कोई कुछ सिखा रहा है, भाई रुको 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 रोक दो, रुको रुको भाई छोड़ दो, मेरे को कुछ नहीं देखना है. सीरियसली इट्स नॉट इजी फॉर एनीबडी, इट इज अ बिग बिग नेक्सस, यू कैनॉट कंट्रोल इट. दैट्स वाई फेसबुक मार्केटिंग क्यों चल रही थी, इसलिए चल रही ना कि तुमने अगर एक बेल्ट खोज रहे हो तुमको तो बस एक ही काम करना है, तुम जो आइटम खरीदना चाहते हो तुम दो बार ब्राउज कर दो, तीन दिन वेट कर लो, गूगल तुम्हारे लिए सारा डेटा कलेक्ट करके लाके दे देगा, देखो तुमको बेल्ट चाहिए ना, मैं तुमको टॉप 10 बेल्ट दिखाता हूँ, खत्म. कुछ नहीं, मैं आई नो हाउ टू यूज गूगल, मैं जो चीज मेरे को चाहिए खोज के दो दिन छोड़ देता हूँ, अपने आप गूगल मेरे को सब लाके देता है. तुम ये खोज रहे ना, देखो इसके लिए ये खोजो, ये देखो ये खोजते जाओ, खत्म तुम्हारा. भाई इतना ज्यादा पावरफुल है AI उनका. Somebody said AI is tracking your eyeballs also. इसका मतलब अगर वो एडवर्टाइजमेंट तुम्हारे राइट हैंड साइड में आई है, तुम राइट हैंड साइड में देखते हो नेचुरली, तो उनको पता है राइट हैंड साइड में वो तुम्हारे लिए लेके आएंगे, वो लेफ्ट हैंड साइड में कभी नहीं आने वाले उसके बाद, बिकॉज दे नो टू दैट एक्सटेंट. अब ऐसे में तुमको कैसे कोई रोकेगा, इसका मतलब तुम सोचो जैसे हम बोलते हैं बच्चों को रात को किडनैप कर लेगा, एक्चुअली फेसबुक वही एडल्ट को किडनैप कर रही है, इसलिए कभी अकेले में खोलो मत उसको, खोलोगे तो तुमको घेर के ले जाएंगे फेसबुक वाले, पता भी नहीं चला तुम किडनैप हो चुके रात भर. फिर सुबह सुबह तुम पता चला अरे मैं सोने जा रहा था 10-11-12 बजे सोने का टाइम था, 3 बजे तक देख रहा था, फिर फ्रस्ट्रेट होके इरिटेट होगे, फिर दूसरे दिन सेम ट्रैप में वापस फंसोगे, ये भैया किडनैपर्स घूम रहे हैं रात को. तो सावधान, कोई भी रात को 11 बजे के बाद फेसबुक के आसपास भटकना मत, वरना किडनैप कर लिए जाओगे. दे आर द बिगेस्ट किडनैपर्स, दे कैन किडनैप एनीबडी. वो बड़े बड़े एडल्ट्स को किडनैप करके ले जा रहे हैं, बच्चे छोड़ो, बड़े बड़े एडल्ट किडनैप हो जा रहे हैं रातों रात किडनैप. डोंट ओपन इट, वन ऑफ द मोस्ट डेंजर होता है, ब्लैक सी जैसा है, तुमको लेके चले जाएंगे पता भी नहीं चले तुम किडनैप हो चुके हो. तो नेक्स्ट टाइम खोलो तो याद आ जाए 10 बच्चों का, विजय सर ने बोला था कि किडनैप कर लेंगे तुमको, वो तुमको किडनैप करके ले जाएंगे भाई, तो इसीलिए आसान नहीं है. आई होप यू गॉट आइडिया. यस विजय सर, बस जस्ट एक चीज ऐड करूंगा, जो आप बोल रहे हो बिल्कुल सही है, एब्सोल्युटली सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है. मैंने अभी एक डॉक्यूमेंट्री देखी है सोशल डिलेमा, उसमें सेम चीज बताई है, सेम the AI, everything, whatever you just said, na, they have explained it technically, aap usko samajh sakte ho, and they are basically a criminal. This is what we can say. This is the word. Aur wo raat ko kidnap kar rahe ho. Haan, wo kidnap kar rahe ho logo, right? Aapko interest pata hai unko, sab kuch pata hai. There is separate, you know, algorithm running for you, and they are tracking you, they are tracking your movement, and they will trap. Aap ek video dekho na, jaise aapne example diya tha, wo thoda sa na funny laga tha, but acha hai. कि आदमी मतलब एक लड्डू खाता तो रुकता नहीं है, दूसरा लड्डू खाता है, तीसरा खाता है. तो ये सेम चीज यहाँ पे है, आप एक वीडियो देखोगे, दूसरा आप देखोगे, तीसरा देखोगे, मोर वीडियो यू सी मोर इन्फॉर्मेशन दे विल हैव यू अबाउट यू, एंड देन आपको और ज्यादा ट्रैप करते रहेंगे, राइट? सो आई थिंक या आई गॉट द आंसर. आई विल टेल यू सम एनालिटिक्स डेटा. फर्स्ट, अगर गलती से कोई वीडियो क्लिक कर देते हो जो तुम्हें अच्छा लग गया हो, सबसे पहले जाके हिस्ट्री डिलीट करो, so that the Google को भाई cookies को बार बार आता था, देखा कभी कभी आता है browser के अंदर, do you want to remove all the cookies, all the tracking data, पूछता है वो कि नहीं, सब देख के asking you, I intentionally say yes yes, जो delete करना सब delete कर दो, मुझे कुछ नहीं चाहिए, सब ले जाओ, मेरी memory खाली करो भैया, मेरा दिमाग खाली करो, कि ना गलती से कुछ चीज़ क्लिक कर दी होगी आपने, आपको पता नहीं है ना कि कोई अच्छी सीन आपको अच्छी लगे, आपने क्लिक कर दी, अब वो सीन खत्म ही होगा. अचानक सोचो ना कोई जा रहा है, अचानक तुम सोचो वीडियो में कैसे आता बता रहा हूँ, एक लड़की दौड़ के जा रही है, तुमने क्या कोई क्यों दौड़ रहा है, तुमने देखा फिर दौड़ते थे कहीं और पहुंच रही है, देखते 3 मिनट निकल गए, अरे वो दौड़ रही थी फिर हुआ क्या. दैट्स अ ह्यूमन क्यूरियोसिटी, राइट? दे नो दैट ह्यूमन माइंड्स आर क्यूरियस, सो देयर इज द सीन विल कम लाइक दैट ओनली. तुमको सस्पेंस है, एंड देन जैसे वो सस्पेंस खत्म हो, नीचे एक और सस्पेंस शुरू हो जाएगा, अब तुम कैसे रोको भाई, तुम इंसान ही तो हो. तो व्हाई डू यू गेट इनटू द डिलेमा, खोलो ही मत. रात के 10:30 बाद फेसबुक से उतर, गांव में बोलते हैं भाई रात के 10 बजे लड़कियों को घर से नहीं निकलना चाहिए, वैसे रात के 10:30 बाद फेसबुक के आसपास नहीं आना चाहिए, वरना किडनैप करके ले जाएंगे लोग, उसको उस ऐप को डिलीट कर दो. 10 बजे के बाद फेसबुक तुमको किडनैप कर लेगा, तो गलत टाइम में खोल लेगा, लोग गलती से वही खोलते हैं. दो गलत टाइम खोलने का फेसबुक का, नंबर वन, आफ्टर 10:30 इफ यू ओपन यू आर गॉन, यू आर योर इंटायर इवनिंग इज स्पॉइल्ड. सेकेंड इज मॉर्निंग टाइम, ये दोनों टाइम एकदम गलत है, तुम्हारा दिन खराब हो जाएगा. तो बेस्ट टाइम लंच के पहले, डिनर के पहले, कि नहीं यार तुम्हारी डेडलाइन फिक्स है कि भाई खाना किसी ने रख दिया है तो तुम्हें पता है खाने का टाइम है, चलो जाना है, बस दीज आर ओनली 2 टाइम्स यू शुड गो, अदरवाइज प्लीज डू नॉट. रात को किडनैपर्स घूम रहे हैं तो वो किडनैप करके ले जाएंगे, तो तुम कुछ नहीं कर पाओगे. डोंट गेट इनटू कि मेरा स्टेमिना है, मेरे अंदर विल पावर है, विल पावर कुछ काम का नहीं है,
वो किडनैपर बड़े खतरनाक है और तुमको गोली देके ले जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा तुमको, तो विल पावर के चक्कर मत पड़ो। फेसबुक से जीतना नामुमकिन है, दे आर मोर पावरफुल देन एनी बिगर रेसलर इन द वर्ल्ड, उनसे ज्यादा पावरफुल कोई नहीं, मिसाइल से भी नहीं मरते साले वो लोग, खतरनाक लोग है, तो इसलिए उनसे बचो। ठीक है, गुड। अर्थ कुछ पूछ रहे हो? Yes, sir. I just have two questions. That now, as I have developed a reading habit, so how to get the most out of a single book? Should I read it again and again, or should I read it a single time and make notes out of it? And the second question is that how can I apply the book? How can I apply the ideas from the book, taking this thing into consideration that right now I am not in any business environment or any working environment? Should I apply on my friends or any other technique? Very valid question. You are quite young age. Book पढ़ते time पे जब मैं जैसे करता हूँ, जब मैं IIT clear किया तब भी मैं ऐसे पढ़ता था, and it really helped me big time to master the subject. अगर मैं कोई chapter पढ़ता हूँ, मैं पहले पढ़ लेता हूँ as it is. पढ़ने के बाद मैं उसे document कर लेता हूँ. ठीक है, पहला काम document करता हूँ. Document करने के बाद उस book के सारे pointers निकाल के मैं उसके around अपने stories को connect करने की कोशिश करता हूँ. अभी तुम्हारी permanent हो गई book. I repeat again. बुक पढ़ा, सपोज तुम पढ़ रहे हो थिंक एंड ग्रो, एग्जांपल देता हूँ, तो पढ़ते पढ़ते मैं क्या करूंगा, मैं किंडल यूज करता हूँ, तो किंडल से फटाफट कॉपी करके मैं वर्ड में उस बुक को कन्वर्ट कर लेता हूँ, वर्ड में कन्वर्ट करने के बाद उन हेडलाइंस के अंदर मैं अपने पर्सनल स्टोरी डालना शुरू कर लेता हूँ। लेट्स से उसके अंदर एक चैप्टर था डिजायर के अंदर टोटल सब टाइटल निकल के आ रहे हैं 15 हेडिंग में, 6 स्टेप्स ऑफ डिजायर या फिर 30 कॉज ऑफ फेलियर, अब इनका ले लिया। अब उनके अंदर मैं क्या करता हूँ, उसका बुक में से कंटेंट तो मिल गया, अब उसके तो मेरा कोई एग्जांपल है, क्या कहना कनेक्ट से एग्जांपल, अच्छा डिजायर मेरे स्टेप क्या थे, अच्छा मेरा ये था कि मेरे को IIT क्लियर करना है, अच्छा मुझे मेरी कंपनी खोलनी है, मैं लिखता गया डिजायर को, राइट, अच्छा उसकी 6 स्टेप क्या बोलना चाहिए, उसकी 6 स्टेप का मतलब है फर्स्ट राइट डाउन एक्जैक्टली व्हाट यू वांट, आई वांट टू गेट इनटू IIT, स्टेप नंबर 1। स्टेप नंबर 2, मुझे उसके पास जाके मुझे ये करना है, मुझे मेरी जॉब चाहिए, मेरी इनकम इतनी होनी चाहिए, सब लिखा। अब इसको जब अपने पर्सनल एग्जांपल लिख दूं, अब याद रखने चांसेस ज्यादा है कि नहीं, दैट इज द वे आई डॉक्यूमेंट, दैट इज हाउ क्रिएट माय कोर्सेस। जब मैं PIM के सेशन की तैयारी करता हूं, मैं बहुत सारे पॉइंट निकाल लेता हूं, पूरे हफ्ते में किताब किताब पढ़ा, पॉइंट निकल के आ गया, तो 7-8 पॉइंट मिल जाते हैं मेरे को। अब उन पॉइंट के अराउंड आई एम ट्राइंग टू सी डू आई हैव सम पर्सनल एग्जांपल टू शेयर टू माय टीम। अगर तुम मेरे सेशन अटेंड करते हो तो तुम देखो मैं मोस्ट ऑफ द टाइम आई ट्राई टू कनेक्ट माय पर्सनल एग्जांपल, बिकॉज दैट वे फर्स्ट आई एम कंफर्टेबल शेयरिंग द कंसेप्ट, बिकॉज इट इज नाउ नॉट थियोरिटिकल टू मी एनी मोर। अब मैं कोई चीज पढ़ाऊं और उसको मैं अप्लाई नहीं कर पा रहा हूं, तो थियोरिटिकल हुआ कि नहीं, कितना कन्विक्शन रहेगा मेरे पास, जीरो कन्विक्शन रहेगा भाई, पढ़ाते रहे साफ दिखेगा, मेरा ऑडियंस डिस्कनेक्ट हो जाएगा, उनको पता लग जाएगा विजय थियोरिटिकल चीज पढ़ा रहा है। और वहीं पर जब मैं उस पॉइंट को समझ के अपने एग्जांपल कनेक्ट कर दूंगा, नाउ माय ऑडियंस इज एक्साइटेड बिकॉज दे नो इट इज नॉट थ्योरी एनीमोर, इट इज कमिंग फ्रॉम विजय पर्सनल एक्सपीरियंस, दैट इज द वे टू कनेक्ट। मैं ऐसे करता हूँ, क्लियर हो? यस सर, यस सर। तो ऐसे करके देखो, आज तुम्हें काफी फर्क मिलेगा, यू विल फाइंड ग्रेट डिफरेंस इन योरसेल्फ। ऑलराइट, यस सर। या मितेश, थैंक यू सो मच सर, वेरी नाइस, कीप कमिंग। मितेश, फर्स्टली थैंक यू अर्स, आपने मेरा क्वेश्चन पूछ लिया पहला। गुड इवनिंग सर। मोस्ट वेलकम सर। एज आई एम 20 in 20 age, सर मैं वीडियो देखता हूँ कि उसमें लोग बताते हैं कि आप अभी से इन्वेस्टिंग करेंगे तो काफ़ी एज तक आप अच्छा गेन कर पाएंगे। सर मैं विजुअलाइजेशन भी करता हूँ और लॉ ऑफ अट्रैक्शन का यूज़ करते हैं स्क्रिप्ट राइटिंग, तो सर मैं उसमें आपको अपने आप को ब्लीनियर मानता हूँ। लेकिन जैसे कि मेरा अभी सिलेक्शन हुआ एयरफोर्स में, तो मैं एक डिफेंस की जॉब में जाने वाला हूँ, उसमें मैं 10% अपना इन्वेस्ट करके भी काफ़ी अर्न कर सकता हूँ, लेकिन मैं अपने आप को लॉ ऑफ अट्रैक्शन में बिलियनर एज्यूम कर रहा हूँ, लेकिन मैं ये नहीं जानता सर मैं उसे कैसे अचीव करूँगा। हाँ, पर मैं अपने स्किल्स पे काम करूँगा, लेकिन बिलीव नहीं हो पाता है कि ऐसा हो पाएगा कि नहीं, तो मुझे क्या क्या स्टेप लेने चाहिए अब? तुम अभी बिलियनर बनना चाहते हो? सर अभी नहीं, बनना चाहते हैं। बनना चाहते हो? ओके, यस सर। तो सबसे पहली बात, एयरफोर्स में कोई बिलियनर है आज तक? नो सर। इसका मतलब वो तुमको वहां तो नहीं लेके जाएगा, फॉर श्योर नहीं लेके जाएगा, करेक्ट? यस सर। पहले देखो, यू हैव टू वेरी क्लियर कि तुम क्या चाहते हो और तुम कौन से व्हीकल में हो। जैसे मैं देखो काफी हाई पेइंग इंडस्ट्री में था, आई वाज इनटू इंडस्ट्री ऑफ क्वालकॉम, इंटेल, टेक्सस इंस्टीट्यूट, उसको छोड़ के कई लोग उन सब जॉब के लिए पागल होकर खोजते हैं, राइट, दे लुक फॉर दोस जॉब, और मैं उस इंडस्ट्री को छोड़ के आ चुका हूँ। रीजन बींग, जब मेरे को एक दिन समझ में आया जो मैं करना चाहता हूँ वो इनमें से कोई भी नहीं कर पा रहा। मैं अपने आप को हमेशा देखता था एक सेलिब्रिटी की तरह, आई एम साइनिंग ऑटोग्राफ्स ऑफ पीपल, जो मैं बचपन से मतलब यही देखते आ रहा था, करेक्ट? अब मैं देखा यार इंटेल का कोई एम्प्लॉय तो नहीं करता है सब काम, तो मैं कहाँ फंस गया? आंसर आने लगा, यार इंटेल का एम्प्लॉय नहीं करता है, क्वालकॉम का एम्प्लॉय नहीं करता है, ये सब तो करते ही नहीं है लोग। इनके साथ तो ऐसी इमेज आएगी, एक बूढ़ा सा आदमी रिसर्च कर रहा है वो है क्वालकॉम का एम्प्लॉय, मतलब यार मैं ऐसी इमेज के साथ रिलेट नहीं कर पा रहा, मैं वो नहीं हूँ।
एक जार के अंदर में कुछ डाल के कलर लाल हरा कर रहे हो, मेरे को ऐसी इमेज आती है इंटेल में, मैं वो रिसर्च साइंटिस्ट नहीं हूं, समहाउ रिलेट नहीं कर रहा। आई वाज सीइंग मायसेल्फ एज अ सेलिब्रिटी, एज समबडी हु वाज लाइक अ इंस्पिरेशनल फिगर फॉर द वर्ल्ड। तो मैंने कहा वो इंटेल नहीं दे सकती मेरे को, भले वो सैलरी दे रही है 60 लाख 70 लाख की पैकेज दे देगी, मेरे को वो नहीं देगी जो मैं ढूंढ रहा हूँ। तो मैं बोला भाई रास्ता गलत है, जब रास्ता गलत समझ आया वहीं से यू टर्न ले लो, खत्म काम। मेरे को इस मामले में कोई ईगो नहीं, मैं बहुत जल्दी यू टर्न ले लेता हूं। जैसे ही मुझे पता चला रास्ता गलत है मैं यू टर्न लेने में एक सेकंड भी नहीं लगाता हूं, आई डोंट हैव ईगो कि इसी को प्रूफ करना। कई लोग ऐसी गलतियां करते हैं, तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट मैं ये नहीं बोला तुम एयरफोर्स छोड़ दो, अभी जाओ वहां पर, बट बी वेरी क्लियर व्हाट यू वांट, और फिर देखो भैया ये व्हीकल वहां लेके जाएगी क्या। अब नहीं लेके जाएगी तो फिर तुम्हें कुछ डिसीजन लेने पड़ेंगे लाइफ के, और वो नेचुरली आएंगे। कुछ ऐसे रास्ते तुम्हारे सामने खड़े होंगे, जब तुम डिसीजन लेने जाओगे तो तुम्हारे दिमाग में द्वंद्वयुद्ध होगा, वो गलत डिसीजन होगा कि वो सही डिसीजन होगा, वो किसी को भी नहीं पता है। जब भी मैंने लाइफ में कुछ डिसीजन लिए हैं, कुछ डिसीजन बहुत सारे गलत भी हुए मेरे, और कुछ डिसीजन सही भी हुए। जब गलत हुए तो मैं उसका कोई अफसोस नहीं किया, सही हुए तो बहुत ज्यादा गुमान भी नहीं किया, इट्स ओके, जो हुआ अच्छी बात है। अगर गलत हो गया तो ज्यादा कोसो भी मत अपने आप को, दैट इज हाउ यू लर्न, जो हिसाब किताब है बराबर करो आगे निकलो। और सक्सेसफुल हो गए तो ज्यादा हीरो मत बनो, चुपचाप रहो भाई, तुमने कुछ काम किया अच्छे हो सक्सेस जैसे, राइट? सक्सेसफुल इफ यू आर हम्बल you will be successful for longer period of time. तो ये mindset मैंने develop कर लिया था, अगर successful हो तो give credit to others, be humble, और failure हो तो अपने आप को कोसो मत, अपने आप को टॉर्चर मत करो, ये phase भी निकल जाएगा, किसी कोच के साथ लगे रहो। तो अभी तो एयरफोर्स जा रहे हो तो वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशन, गो देयर, दो तीन साल काम करो। या कोई भी चीज बिना काम करे निकलोगे ना तो तुम्हें फ्रस्ट्रेशन नेचुरल नहीं आएगा। जैसे आज मैं अगर वीएलएसआई इंडस्ट्री को काम करके छोड़ा हूँ तो मुझे वो इंडस्ट्री के भी अट्रैक्ट नहीं करता। यदि मैं यहाँ पे हूँ तो सर मतलब मैं इतना लेकिन यदि मैं इसे ड्रॉप करके या कुछ सोचता हूँ अलग, तो फिर मेरे घर पे कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है। दैट्स व्हाई मैं सोचता हूँ कि ट्रेनिंग से मेरा कुछ डेवलप होगा और मैं आगे कुछ नई चीजें सीख सकता हूँ। हाँ, तो इधर जो भी कर रहे हो ना करो जरूर। देखो जब मैं वीएलएसआई इंडस्ट्री छोड़ के आया तो करके छोड़ा ना, नहीं तो क्या हमेशा रहता है शायद वो अच्छी इंडस्ट्री शायद इंटेल में रहता तो मैं ज्यादा सक्सेसफुल होता, करेक्ट? ये फीलिंग आती ना। यस सर, एक्चुअली मैं क्या करता हूँ, कोई भी चीज को ऐसे मत छोड़ो, किसी कहे सुने पे मत जाओ। एयरफोर्स जाने की इच्छा है कहीं ना कहीं, तभी तो गए होगे, एक बार उस इच्छा को पूरी करो, वहां जाके 2-3 साल काम करो, देखो अगर मजा आ रहा है तो कंटिन्यू करो। अगर लगता नहीं यार ये वो रास्ता वहां नहीं लेके जा रहा है, then find another way, you will always find a second option, trust on me, life में रास्ते खुलते हैं। life में रास्ते उन्हीं के लिए नहीं खुल रहे हैं जो भी rigid है, जो बंदा बोलता है ना मैं बस यही करूंगा, उसका फ्यूचर इस दुनिया में अंधेरे में है, बिकॉज मार्केट बदल रहा है भैया, हर चीजें बदल रही है। तुम अगर अपने आप को फ्लेक्सीबल नहीं बनाओगे, अडेप्ट नहीं करोगे, तो तुम भैया बदल दे जाओगे, बिकॉज थिंग्स आर चेंजिंग बॉस, एवरी डे थिंग्स आर चेंजिंग। इस बदलते हुए माहौल में एक ही चीज है कि तुम बदलने के लिए रेडी जाओ, गोल को मत बदलो, व्हीकल को बदलने में कभी हिचकिचाओ मत, बिकॉज गोल मत बदला करो। गोल अगर है कि मुझे ये बनना है तो जरूर बनना है, क्यों नहीं, रास्ते बदलेंगे। आज हो सकता है एयरफोर्स से रास्ता चूज कर रहे हो, कल को पता चले एयरफोर्स से नहीं हो पाया, किसी और से होगा, वी विल फिगर इट आउट। जब रास्ते खुले तो मना मत करना। मैं एक ही लेसन लाइफ में लोगों को देता हूँ, फर्स्ट से यस, थिंक ऑन इट बिफोर यू से नो। व्हाट आई मीन टू से, जब कोई अपॉर्चुनिटी मेरे को नॉक करती है, मैं पहले होता ठीक है यार मना तो नहीं करो, पहले कहता अरे नहीं देखना ही नहीं, आजकल मैं ऐसा रुक जाऊँ, होल्ड ऑन क्या बोला चाह रहे, बस सुन तो लो, पता चला कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी लाइफ में है, किसको पता, हाँ बोलो, स्टडी करो, हड़बड़ी मतलब फिर पता चले नहीं अभी मेरे कमिटमेंट के साथ मैच नहीं कर रही है, करेक्ट? तो उसको छोड़ दूंगा यार, अभी नहीं, अभी मैं ऑलरेडी जगह कमिट हूँ। सपोज मैं अभी मेरे पीआईएम को सेटअप करने में बिजी हूँ, अब मुझे पता मुझे आउटकम ये चाहिए, पता चला सर तुम्हारा जो रास्ता है वो रास्ता गलत है, इस रास्ते से तुम्हारा आउटकम नहीं आएगा, तो मैं इमीडिएट रास्ता चेंज कर लूंगा। अगर मैं वैलिडेट कर लूंगा कि ये रास्ता गलत है तो मैं रास्ता चेंज, गोल चेंज नहीं करूंगा, समझ रहे हो? मेरा गोल आज भी सिंपल है भाई, पीआईएम हैज टू बी वर्ल्ड्स नंबर वन कंपनी इन टर्म्स ऑफ कोचिंग एंड मेंटरिंग एंड ट्रेनिंग पीपल, ये गोल मेरा आज भी दिमाग क्लियर है। अब इस गोल को पूरा कैसे करना है, रास्ते बदलेंगे, क्योंकि ना मुझे भी नहीं पता ना रास्ता कौन सा है, तो रास्ता तो चलने से पता चलेगा, थोड़ा दूर जाके तो यार ये रास्ता तो बंद हो रहा है बॉस, थोड़ा बहुत किससे मेंटरशिप भी लेगा, आई हैव सम मेंटर्स ऑन इन माय लाइफ, बट स्टिल मेंटर भी कितना कर लेगा, उसकी तो लाइफ चेंज हो रही है, लाइफ बदल रही है ना, क्या कर लोगे? गूगल का एल्गोरिदम बदल रहा है, हर 6 महीने साल एल्गोरिदम बदलते रहते वो, तुम आज डिजिटल मीडिया कोई फंडामेंटल सीख के आओगे 6 महीने बाद वो सलाह बदल गया, अब तुम क्या कर लोगे बताओ, चेंज करना ही पड़ेगा ना। That is what I would say. Change when things are required, for sure. Sandra, you have some questions? Yes. Sir, I will be connected PIM and Kiran sir. Sure, sir. अगर CIR नहीं किया तो CIR, मैं बार-बार CIR इसलिए बोल रहा हूँ कि कई लोगों को पता ही नहीं है, वो life के अपने personal knowledge के बिना
वो इतना सारा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, पता चला आधा एक्सपेरिमेंट फेल हो रहा है, इससे अच्छा एक सीआईआर करके बेसिक क्लैरिटी ले लो लाइफ के बारे में, तुम्हारी पर्सनैलिटी क्या है, तुम्हारे लिए राइट आउटकम क्या है, बहुत क्लैरिटी आ जाएगी, दैट्स अ वेरी पावरफुल असेसमेंट, इफ यू नॉट डन और यू शुड गो फॉर इट बिकॉज इट्स द मोस्ट पावरफुल टूल इन माय एक्सपीरियंस ऑफ ट्रेनिंग पीपल। ये सौंदर्य बोलो हाय सर, my question is how to identify the right skill set and how should I develop, like for example if I'm already learning a process and I'm not sure whether it will help me, but how to believe and learn those skill sets and implement it. All right, so I'll give you clarity here. Skill set, I'll first thing ask, what is the purpose? Are you clear? Because skill sets are an outcome of purpose. I can learn hundreds of skills in the world, correct or not? But is there any bandwidth that I can learn everything? I can learn digital marketing, I can learn sales, can I learn everything in the possible? Like, yeah, not possible, right? So first thing I'll find, what is my end goal? Us goal ke hisab se, now which skills I need to learn, then I will decide the skill set. Otherwise, I'll be confused always. I'll try 2 months this, then I'll try another thing for 2 months, another thing for 2 months. This is known as Sinai syndrome object. Because any new thing attracts, it's a human nature, right? Because human being like variation, that is a human nature. So you will learn for some time something, then second time it's yaar maza nahi aa raha. So don't go like this. You will always experiment and confuse. First and foremost, sit and ask yourself, what am I trying to accomplish? Okay, this is what I am trying to accomplish. To accomplish this, which skill set do I need to master? Now comes the skill set part. Before that, skill set has no meaning. And that's why I always tell in CIR, because once you do CIR, CIR gives you clarity. Okay, these are the right career path for you. In this career path, these are the right skill set for you. In this skill set, as of now, your skill set are at level 30% or 40%. Then you know, okay, I have to work on these levels. That's where I always recommend CIR for this reason only. Because it gives you a lot of those data, which unknowingly you will waste after 5-6 years of experimenting. You will realize, this I could have done CIR and got all this information without wasting so much of time and energy. That's the whole idea. आप फेसबुक के किडनैपर से मिले थे क्या? No, no, sir. But I have some other this one and all. But whenever I am reading, but my mind will get distracted in other things. I want to do that, this and all. But I could not able to concentrate in one thing. Correct. It's a natural thing. मैं इसके पहले मेरे speed reading course में cover कराया था इसको एक बार. हो क्या रहा है ना? Brain is more faster than your eyes movement. Okay. तो book पढ़ने time पे सबसे पहला काम बताऊँगा, pen लेके पढ़ो. पहला काम. और पढ़ते टाइम पे फोकस को पेन पे लाके थोड़ा फास्ट पढ़ने की कोशिश करो, देखना ब्रेन यहाँ पर आ जाएगा. तो जब बुक पढ़ने बैठता हूँ ना, मैं मार्कर लेके फटाफट लाइन पढ़ने की कोशिश करता हूँ, ब्रेन का कॉन्सेंट्रेशन को वहां लाने में मेरे को लगता है तकरीबन 3-4 मिनट. एंड देन माई ब्रेन सर्वर इज स्टॉप नाउ. क्योंकि उसे पता चल जाए जितना फास्ट पढ़ोगे तो क्या होगा. इनफैक्ट मैं आपको एक सीक्रेट बताता हूँ, मेरे वीडियो में काम नहीं आएगा कि मैं ऑलरेडी फास्ट बोलता हूँ. मैं जनरली सारे वीडियो सारे कोर्सेज को 2x स्पीड से सुनता हूँ. चांस ही नहीं है डिस्ट्रैक्ट होने का. 2x स्पीड से सुनता हूँ मैं और लिसन ऑल माय वीडियो. मेरे वीडियो ऑलरेडी फास्ट रहते हैं तो तुम उसको 2x से सुनोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा. बट जनरली मोस्ट ऑफ स्पीकर स्पीक वेरी स्लोली. तो मैं सब की सीडी को 2x स्पीड से सुनता हूँ. 2x यूट्यूब में देखना एक ऑप्शन होगा, जब वीडियो को ऑन करते हैं वहां पर देखना ऑप्शन रहेगा 2x स्पीड. आई टेक ऑल दिस 2x. मैं मूवी तक को 2x स्पीड देख के खत्म करता. खत्म करो क्या बोलना चाहिए जल्दी बताओ. सीरियसली आई डोंट हैव पेशेंस. आई एम अ डीप पर्सनालिटी सो आई वांट टू गेट थिंग्स डन राइट अवे. बॉस पेशेंस नहीं है, जल्दी बताओ है क्या इसके अंदर. सस्पेंस आई डोंट लाइक मच. तो मैं फटाफट खत्म करता हूँ. तो ये अच्छा तरीका है. इसका मतलब बुक भी फास्ट पढ़ो. अगर कोई वीडियो देख रहा है ध्यान भटक रहा है, स्पीड बढ़ा दो उसकी. स्पीड बढ़ाने से आप ध्यान पूरा फोकस हो जाएगा ना, यार क्या बोलना चाह रहे हैं जल्दी सुनोगे तब देखना तुम फटाफट आएगा. फटाफट आएगा. दैट्स व्हाट आई डू. यू ट्राई आउट, यू विल फाइंड सम बेनिफिट आउट ऑफ इट. थैंक यू सर. वेरी नाइस. शशि क्या बोल रहे हो तुम? हाय विजय जी. सो विजय जी आई हैव ए वन क्वेश्चन. So in my professional work, my work is more of like an R&D kind of work, Vijay ji. Okay. So my manager was more of an end-to-end solution. So he said that this is the problem statement. For this problem statement, give me this end-to-end solution. But my personality is more of like too much of my personality. And after that, I have taken this year, I realized that. So my problem is I'm jumping from one solution to another solution in very short span.
So I feel that this solution is a very helpful for this problem, and I will fight with my manager also. No, this solution will work definitely. But even after one or two weeks, I feel no, this solution is not good. But this problem statement, this solution will be very good. And even I'm switching between the solution, but even after that, I realize with my manager after having a one-on-one call, I'm switching between the solution, but the end solution is not coming at output. So even I know this is my very disadvantage problem as an iPersonality, but I just wanted to know from you, Vijay Ji. That is quite natural. It's because of your young age. You generally have tendency to experiment a lot of things, which is fine. So I generally, what I do, because I have a similar tendency of my D percent also becomes a problem for me many times. So what I do naturally is I give myself a time. Like mail response, if it is aggressive mail response, I never do. Just 5 days back, somebody did something wrong and I thought of responding, but I said, no, I'll not respond. I have promised to myself, I'll not respond anything which is strong before 48 hours. It is my rule now. And in 48 hours, I don't even feel the necessity to send it anymore. I said, jaane do usko yaar, kaun farak padta hai uski zindagi mein. I don't. So I have this one, I have taken a control. Man, I just have some principle I decide. I will not go and talk anything which is strong discussion before 48 hours. Because when my head is hot, my thinking power is gone. My thinking has been kidnapped. And thinking has been kidnapped. I believe my thinking is very sharp. If I think practically, I'm a communicator. I can find out intent of everybody very peacefully. So give myself 48 hours. Generally, I don't get offended so easily. But if somebody does something wrong, then I know I have best option is 48 hours. तो ये सेम काम मैं करूँगा. अगर कोई चेंज लाना भी है तो मैं पहले 24-48 आवर्स देखता हूँ चेंज क्यों लाना चाह रहा हूँ मैं. व्हाट इज द पर्पस? 24 आवर्स का वेटिंग पीरियड डाल के देखो, तुम्हारे अंदर में आधा काम तुम रोक दोगे. वो कह रहा है वो जो है ना बस्ट ऑफ एनर्जी कि अभी खत्म करना है इसको, 24 आवर्स में इसको ट्राई करेंगे उसको ट्राई करेंगे, दैट्स वेस्ट लॉट ऑफ एनर्जी. ट्राई दिस वन फॉर सम टाइम, यू सी डिफरेंस इन योर सेल्फ. 24 आवर्स का एक गैप पीरियड रखो, इट विल चेंज यू. परफेक्ट, गुड. इट वॉज अ ग्रेट डिस्कशन, अमेजिंग, वेरी वेरी नाइस. I think Nikita has one more question. Nikita, you can go ahead. Yeah, so hi Vijay, I'm Nikita. Right. So I have something related question like Shiva. Mujhe bhi bahut problem hota hai jab main book, not only book, kuch bhi karti hu to jald bahut jaldi distract ho jati hai. Even agar main gana sun rahi hu, chal rahi hu, walk kar rahi hu, to jaldi distract hoke kuch aur hi sochne lag jati hu. Then main aur mostly kya hota hai, main kuch karne sochti hu, at the end of the day agar main the peeche mod ke dekhu to kuch hua hi nahi hota hai. तो ये इश्यूज बहुत होते हैं मेरे साथ ऐसा, मतलब बहुत, इट्स लाइक लॉन्ग टर्म है, बहुत 3-4 साल से है ऐसा. और मैं जब स्टार्टिंग हुआ था, मेरे को एक बुक पढ़ने में ऑलमोस्ट 6 मंथ्स ऐसा चलता था, बट अभी थोड़ा रिड्यूस हो गया है, बट स्टिल मैं बहुत जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाती हूँ. ये नेचुरल है, देखो एनर्जी ऑफ आवर्स इज डिस्ट्रैक्ट. तभी तो होता है फास्ट सुनो, फास्ट पढ़ो. जब फास्ट करोगे ना तो ब्रेन बाउंड हो जाएगा फोकस लाने के लिए, करेक्ट और नॉट? तो फास्ट इज द बेस्ट. ट्राई करके देखो, थोड़ा सा फास्ट रीडिंग, फास्ट वीडियो वॉचिंग, जब भी कुछ करते हो जो स्पीकर ऑलरेडी फास्ट बोल रहा है उनको तो नहीं कर पाओगे, तो वहां तो अपने आप फोकस आ जाएगा. ट्राई डूइंग इट फॉर सम टाइम, यू विल सी ट्रेमेंडस फोकस इंक्रीज. करके देखो, आ जाएगा. ठीक है, गुड. इट वॉज ग्रेट टू टॉक टू ऑल ऑफ यू, अमेजिंग मैन, सो सो नाइस. आई एम सो हैप्पी दैट आई एम कनेक्टेड विद यू ऑल एट अ क्लोजर लेवल, सो आई फील मच बेटर नाउ. सो आई एम श्योर यू गाइस विल एंजॉय मोर अबाउट द सेशन. दैट्स गुड. किरण, ओवर टू यू. Thank you so much, Vijayji. In fact, it was really an honor to have you with us, because I know what are things we are doing in the back end, and a lot of courses, a lot of editing, and a lot of things are there for everyone. And we are all excited for that. And definitely all of us are aligned for the mission of impacting 1 lakh people in effective communication life skills. And we have started multiple things where we could multiply. Everyone started hosting themselves, and people are started promoting their own social media by their own talks. Really? So quite exciting things happening. And any last any good advice, Vijay sir, before you consistently growth ka goal banao right now. I see, I'm very happy that a lot of young people are here. You all, some of your bachelor, I mean, you just not have started your life right now, and what is the good news? You are connected to a positive association already. Don't take it lightly. Keep growth goals in your mind. And one thing I can tell you, communication is one such area. No matter how good you believe, that is the area is always scope of every year. I invest my 30% time and energy in learning about communication skill, because human being, God has created so differently that nobody can say I'm master in communication skill completely. You might be a little better, but communication skill is one area I would say focus on it big time. And that's why I do only 2 or 3 workshops on communication skill, because that's such a vast area. I mean, how can you master communication? It's such a big area.
knowing your personality, relating with people, these all things, no matter which profession you are in, because you are going to deal with people, correct or not? Whichever profession you are in, you are going to deal with people. Think upon it. Right now, you might be finding very difficult to communicate some crucial conversation. Uma is there. Uma is there. She is already part of it. So, Uma, tell me, communication skill works up. What will you benefit? Because almost 10 weeks are over. I see now very quiet person. Okay, so first thing I would say is communication is not just like we think that how to speak or how to give speeches. It's not like that. Communication is all about connecting with others. So going to that person's level, what he feels, and try to understand the other person, and then you can, you know, share your ideas or connect with them. You can make your relationships better with your family, with your spouse, with your manager. So first thing we learn in communication is different personalities, knowing ourselves, that what are our weaknesses, what are our strengths, what type of personality. Tumhe jo char benefit, majorly tumhe jo char benefit ho batao. Three or four benefits you got personally. So first benefit for me was knowing my personality, because I was, you know, keep switching between things. Like I want to do this thing, I want to do that thing. So whatever discussion we were doing right now, many problems I was facing too. But knowing that I'm a growth driven and variation driven person, I knew that what are my weaknesses and how can I start overcoming it. Like I never stuck to any one project, but now I knew that I need variation. So how I can stuck to one project, or how I can get variation in whatever task I'm doing, so that I can enjoy it and I can, you know, stick to it for longer time. So that was the first and very most important learning for me. And the second is relationship. I generally avoid, you know, giving time to family or giving time to my fiance, because I think that is a waste of time, because I am very, very much focused in my career and in my growth only. So I understood that that thing is also important, and how to, you know, I can make better relationships with my family and my fiance. That's good. Very nice. Perfect. तो आने के पहले तुम्हारे क्या क्या कौन से चैलेंज सॉल्व हो गए तुम्हारी 10 वीक में क्या क्या प्रॉब्लम तुमने सॉल्व कर लिए एटलीस्ट तुम्हें आइडिया मिल चुका है अब ओके सो फर्स्ट इज आई वाज वेरी यू नो मुझे सब कुछ परफेक्ट चाहिए बिकॉज़ आई एम अ सी पर्सनालिटी एंड बिकॉज़ ऑफ दैट परफेक्शन ड्रिवन थिंग्स आई वाज यू नो वेरी आई वाज प्रोक्रास्टिनेटिंग मेनी थिंग्स लाइक आई वाज नॉट स्टार्टिंग एनीथिंग जस्ट टू मेक थिंग्स परफेक्ट So, वो चीज मैंने थोड़ा कम कर दिया है आई व्हाटएवर आई वांट टू डू आई जस्ट स्टार्ट इट आई डोंट वेट फॉर परफेक्शन सो दैट थिंग इज आई एम इन प्रोग्रेस एंड आई एम नाउ कनेक्टिंग विथ माय मैनेजर ऑन अ यू नो बेटर नोट बिकॉज पहले ऐसा होता था कि मैं कुछ ना कुछ उनसे आर्ग्यूमेंट कर देती थी या तो फिर यू नो उसका रिक्वायरमेंट क्या है वो समझने का ट्राई नहीं करती थी जो मेरा माइंड में है वही सही है लेकिन नाउ आई हैव स्टार्टेड थिंकिंग ऑन पॉइंट ऑफ देयर पर्सपेक्टिव लाइक व्हाट डू दे नीड व्हाट डू हिज रिक्वायरमेंट सो रिलेशनशिप विद माय मैनेजर एंड अपर मैनेजमेंट इज आल्सो गेटिंग बेटर वेरी नाइस गुड सो ऑल थिंग्स आर ग्रेट अभी काफी यंग हो तुम अभी से सीख जाओगे तो काफी टाइम बचा लोगे अपना यू विल हैव ग्रेट लाइफ आफ्टर मैरिज बिकॉज़ नाउ यू विल नो हाउ टू कनेक्ट विद योर हस्बैंड And you'll have a great time in job also. Good, very nice. Keep it up. With the advanced communication, you'll be set for life, you know. That's good. Very, very nice. Excellent. Good. It was great talking to all of you, man. Keep growing up. So first thing I'll recommend, if you have not gone through career impact assessment, that's the first step I'll recommend because first step in life is to know yourself. Itne jaga paise kharch karte ho, apne personal growth pe karke dekho because that's the best investment. Nobody can steal from you. Second thing, communication is one thing, no matter how good you believe you are, there's always a scope of improvement in communication. And as you guys are very young, this is the right time to master communication skill. Agar iski mastery kar loge na, world mein kuch bhi cheez aa jaye tum kar loge usko. That's the basic thing. Great. So over to you, Kiran.
It's a very nice team. I'm really happy to meet all of you. I see good, young, energetic faces. So I'm very happy to meet all of you today. Amazing. Good. Atharam, I'll keep coming. Absolutely, Vijay. We'll definitely make you a lot of proud, and PI will increase, and we all will impact a lot of people. Thank you so much, Vijay. All right. Have a great time. Bye-bye. Bye. Bye. Great. All right. Awesome. So, good. So guys, so let's quickly take a photo. I know it's already 10:55, and then yeah, if you can want to share some excitement, we'll be here. Just a second. All right. Great. So I don't know how many of you can hear. So let's all show our smiling faces. Today was an amazing, amazing time we had. I'm sure a lot of questions have been answered for you. Clutter sab saaf ho gaya hoga dimag, kachra pura nikal gaya hoga. Very nice. I'll also share the recording. Maybe you can go through again and get your questions answered as well. Okay, who's there? Well, shall we click the photo? Santosh, Nikita, Deepika, Prachi, Puneet. I don't know whether you can hear me. If you can, then switch on your photo. Your photo is 3, 2, and 1. Nice pose, Sashi. And report. Okay, great. 3, 2, 1. Yes. Awesome.